नेक्स्ट क्वेश्चन है रूट 3 की पावर n इक्वल टू 2187, सही है। अच्छा, ये जो है 2187 पता है आपको क्या है, ये है 3 की पावर 7। और अगर हम यहाँ पर से रूट हटाएंगे 3 की पावर n, तो यहाँ पे पावर स्क्वायर हो जाएगी, 3 की 7 इसका स्क्वायर हो जाएगा, तो 7 दूनी 14 हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। जैसे यहाँ से रूट हटेगा तो इसका स्क्वायर होगा, और स्क्वायर मतलब 7 दूनी 14 हो जाएगा, तो n इक्वल टू कितना आ गया 14। हमें n की ही वैल्यू निकालनी थी, तो n की वैल्यू आ गई 14।